मैंने रिसेंटली अपने फ़ोन के लिए कवर ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, सो फाइनली वेट इज़ ओवर, मेरा कवर आ चुका है। पैकेजिंग काफ़ी क्यूट है गाइस, दिस इज़ एक्चुअली सो प्रीटी। The print, the little detail, the whole aesthetic is the giving the Pinteresty girl vibe। यार कितना प्रीटी कवर आया है, आई लव इट। ऑनेस्टली गाइस ये पिक्चर से भी ज्यादा क्यूट आया। उसके साथ में मैंने मंगाया था ये प्यारा सा क्यूट सा चार्म जो कि पिंक कलर में था, ये भी मुझे बहुत प्यारा लगा। ये मैंने किया था मीशो से ऑर्डर। ये फोन पे लगाने के बाद तो और भी ज्यादा क्यूट लग रहा है, फोन का ओवरऑल लुक ही चेंज हो गया।